दुनिया को तेरे दर पर लाऊंगा सोने के दरवाजे कभी किसी कब्र पे लगे देखे कब्रस्त दादा हजूर के देखे आपने आंखों से करोड़ों के दरवाजे लगे बादशाहों ने सल्तनत ईरान से भेजे तो ये वजह क्या है सोना चांदी डाबर पॉन हीरे जवाहरदार सारा कुछ उनके पैरों में से रोजाना निकलता है ढेर लगे उससे वजह ये है कि उन्होंने खुद को अल्लाह के ताबे कर लिया

अल्लाह अल्लाह ये जाने से शैतान अल्लाह अल्लाह करता था अल्लाह नहीं मिला अल्ला। लामत का तो डाल दिया इब्लीस के गले में अल्लाह ने वो अल्लाह को तो मानता था तौहीद था वजह क्या हुई वजह ये हुई कुरान हमें बता रहा है हम तो मां नहीं थे कुरान कह रहा है कि अल्लाह ने फरमाया कि तुम मेरे नायक को सजदा करो उसने कहा मैं तो तुझे मानता हूँ किसी गैर को सजदा नहीं करना अल्लाह ने फरमाया वो खैर नहीं है कहता मैंने अल्लाह सिर्फ तुझे मानना है तो अल्लाह ने कहा मुझे माना और मेरे नायब को ना माना तो मुझे क्या माना तो फसा जद अबलीस सब ने फरिश्तों ने सजदा किया सवाए इबलीस के लानत का तो उसके गले में पड़ गया इलम उसके बाद बेबहा था मोलम मलकूट था फरिश्तों का उस्ताद था फरिश्तों को दर्श दिया करता था तो वो इलम काम ना आए वो अकल काम नहीं आई क्यों कि अकल जो है ये इसका पैमाना महदूम है अकल आमद दीन और दुनिया खराब। दीन दिनों दुनिया को खराब कर देती है शैतान ने जितनी इबादतें की हम कर ही नहीं सकते लाखों साल उम्र पाई तो शैतान ने जितनी इबादत की सजदा चप्पे चप्पे पर रुए जमीन पर सजदे की हम तो नहीं इतनी हमारी तो छोटी छोटी उम्रें हम उतनी इबादत अल्लाह की नहीं कर सकते जितनी शैतान ने की थी और सारा कुछ रिजेक्टेड मान हो गया रद्द कर दिया गया लानती कह के कहा गेट सब कुछ तेरा कैंसल वजह क्या हुई सिर्फ एक बेदबी तो बेदबी जो है ये अल्लाह की जात को पसंद नहीं, नहीं है बोला अलूम फरमाते हैं अल खुदा खा ही तोफी के अदब अल्लाह की बारगाह में से हमेशा अदब की तोफीक मांगते रहो अल खुदा ज खुदा ख़्वाही तोफ़ी के अदब क्यों के बेअदब महरूम शुद्ध अज फजल रब बेअदब जो होता है वो अल्लाह के फजलो करम से महरूम होता है तो अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में सबक कराम हजूर के सामने कैसे बैठते थे जैसे अल्लाह के सामने बैठते हैं तह में हजूर नबी पाकल्लल्लम के सामने कैसे खड़े होते थे जैसे अल्लाह के सामने खड़े होते हैं नमाज में हाथ बांध के ये रसूल पाक से तरीका चला और आज तक चला आ रहा है चौदह सौ साल से मशाह के सामने इसात के सामने बड़ों के सामने अदब के साथ खड़े होते हैं नहीं सीखता बादशाहों के सामने भी ऐसे उस सऊदिया के बादशाहों को खबरों में देखा मैंने वो सारे उनके इर्द गिर्द हाथ बांध के खड़े होते हैं ये तरीका किसने सिखाया सहाबा कलाम उनको किसने सिखाया इब्राइन ने कदम बोसी जो है ये सुन्नत है जिब्राइल अलैहि सलाम है सुभान अल्लाह कदम बोसी क्या है सुन्नत है जिब्राइल अलैहि सलाम है में मेराज हजूर आराम फरमाते थे जिब्राइल अलैहि सलाम तशरीफ लाए तो उन्होंने आगे देखा कि हजूर आराम फरमा है उधर से हुक्म है कि आपको वहाँ लेके जाना है तो हजूर के कदमायन मुबारक को हजूर के कदमों को अपने नूरानी होंटों से बोसा दिया सुभान अल्लाह हजूर बेदार गए तो ये क्या है सुनत जी बराब है तो अदब जो है ये पूरा दीन हमारा अदब के गिरद घूमता है दीन है इस्लाम में से अदब निकाल दो तो पीछे रहता ही कुछ नहीं कुछ भी नहीं रहता वालदे का अदब बड़ों का अदब इस का अदब मस्जिद का अदब कुरान का अदब अल्लाह का अदब रसूल का अदब ये सारा अदब ही अदब है अदब नश्स्त बरखास्त यहां तक कि परिंदों का भी अदब है दरख्तों का अदब है शाखों को तोड़ने से मना किया परिंदों को तकलीफ़ देने से मना किया किसी जानवर को आप तकलीफ़ नहीं दे सकते तो क्या वजह है दीन हमें मौमन बनाना चाहता है नरम दिल बनाना चाहता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान पाक हमें क्या बता रहे हैं अल्लाह ने फरमाया तो का रमत एम महबूब मैंने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर कर भेजा तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजे क्यों कि अल्लाह ताला की ज़ाद है रब्बुल आलमीन तमाम जहानों के लिए और अल्लाह का महबूब क्या है रहमत वो भी रहमतमी आलमीन ये भी आलमीन वो भी तमाम जहानों के लिए रब ये भी तमाम जहानों के लिए रहमत सवाल ये पैदा होता है पढ़ते रबालमिन क्या मतलब तमाम तारीफें अल्लाह अल्ला। अल्ला के लिए हैं जो तमाम आलमीन का रब है आलमीन से क्या मुराद रहत आलमीन रब्बुल आलमीन, आलम जहान तो ये है जो हमें नजर आ रहा है ये सुबह दोपहर शाम सूरज चाँद सितारे समंदर दरिया पहाड़ शजर फसलें फल फ्रूट ये है एक जहान तो उधर कहा गया है कि तमाम जहानों के लिए वो कौन से सारे जहान वो कौन से आलमीन है आलम दुनिया का हमें नजर आ रहा है ना आलम नासू जिसे हम ये दो तो आंखों से देख सकते हैं लेकिन वो इकबाल फरमाती है कि जहाँ और भी है जिसमें फलदा है ना दोष इसी रोज शब में उलझ कर रह रहेगा कि तेरे जमाओं मक़ा और भी हैं जमीन और भी आसमां और भी हैं सितारों से आगे जहाँ और भी अभी इश्क के इम्तिहा और भी हैं अगर खो गया एक नशीमन तो क्या मकामा और भी हैं है, है, है पढ़ते नहीं हैबातियाई वल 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 बल वल वल जबरूत वो कौन सा है आलम जबरूत कौन सा मलकूत कौन सा हाहूत कौन सा लाहूत कोई नहीं पता बस तोते की तरह लफल रटे हुए हैं जवाब लेने के लिए तो दीन कुरान मजीद जो आया है ये समझने के लिए आया है अल्लाह मुखातब है अक्लमंदों के साथ तो जो अक्लमंद है वो अल्लाह की बातों को समझेंगे तवज्जो करेंगे वरना किताबों को हमने घरों में से जा कर रखा हुआ है रमज़ान शरीफ में निकाल लेते हैं कुरान पाक को या फिर जब किसी को बख्शवाना हो उस वक्त लेके बैठ जाते हैं क़ुरान या बच्चे की रुशती हो तो ले कर खड़े हो जाते हैं ये कायनात पर हकूमत करने का फार्मूला है कुरान मजीद ये तीस सितारे जो हैं साइंसदान कहते हैं हमने सारी साइंस कुरान से ली तो मुसलमानों को अकल क्यों नहीं आई सवालिया निशान ये लाउड स्पीकर किसने याद किया अंग्रेज लाइटें कैमरे पंखे ये सारा कुछ किसकी अंग्रेजों की तो उनको हम कहते हैं गैर मुस्लिम है काफन है तो फिर जो गौर फिकर करेगा जो खोज लगाएगा अल्लाह उसी को फल देगा ये अल्लाह का कानून है हम हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं कोई फहमे में कि ये हमारी किताब है भाई है तो सही इसको समझो इसमें है क्या ये वो चीज़ है जो के मुस्तफ़ा से निकली है क्या है कुरान नाजन नहीं हुआ उस वक़्त तक जब तक हजूर तशरीफ ने लाई कुरान कुरानंतर था है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक लाख चौबीस हज़ार पैगम्बर दुनिया में तशरीफ़ लाए लेकिन कुरान कब आया जब हजूर की तशरीफ़ आई और फरमाया के बस मुकम्मल हो गया दीन अब इसमें कोई बदल की गुंजाइश नहीं है तो फरमाया कि खुदा ख़ाह तोफ़ी के अदब अल्लाह से अदब की तोहफी मांगते रहो अदब पहला कैरीना है मोहब्बत के करीनों में ये साहबा कराम के पास इलम था हाँ, सारे जहां से ज्यादा इलम था उनके पास बेशे, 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 बेशे। वो इलम के सरचश्मा के पास थे इलम के समंदर के पास थे हर वक्त ठीक है तो वो इतने अहले इलम होकर पाक अलैहि वसल्लम का थूक चढ़ जाते थे इलम जो होता है ना इसकी एक हद है इसके बाद जब ये इलम की हद खत्म हो जाती है तो वहां से एक सुपर इलम शुरू होता है उसको कहते हैं इल्म इश्क वो इल्म इश्क का इल्म है वो अक्लमंदों की छोटे लेवल के लोगों की समझ में हजूर के वजु का पानी जमीन पे नहीं गिरने देते थे एक कतरा जमीन पे नहीं गिरने देते थे वजू में क्या करना होता है मुंह में पानी डाल के बाहर निकालना होता कुल्लियाँ करते हैं नाक में पानी डाल के बाहर निकालना है पैर धोने हैं ये सारा कुछ जो था यह सहाबा का तबर्क था ये है दीन मोहम्मदी जो उन्होंने अपने मुर्शदी पारगाह से सीखा था किताब में गवाह हैं हदी से भरी पड़ी है तो दीन को समझने के लिए हमें अहमुल्ला से रजू करना पड़ेगा जिन्होंने दीन को समझा दीन सारे का सारा इनको हासिल हुआ इन्होंने दीन में वो तजनिया की दीन इनके अंदर दाखिल हो गया ये दीन के अंदर दाखिल हो गए इसीलिए इनको दुनिया कहती है बुजुर्गान दी। दीन ये जानते हैं दीन होता क्या है दीन फैलता कैसे है दीन तो उधर आया था अरब के अंदर मदीने में यहां कैसे आ गए इस्लाम उधर आया था ना तो तारीख हमें बताती है कि बरसग़ी पाको हिंद के अंदर ये जो सब कॉन्टिनेंट है यहाँ पर इस्लाम की तलीमात का सेहरा और यह कराम बुजुर्गान दीन के सफर सूफिया कराम ने यहाँ

दीन बख्तियार का उनके खलीफा बाबा फरीद दीन उनके खलीफा ख्वाजा निजामुद्दीन दीन दीन महोबे इलाही दूसरे खलीफा मखदूम अनाउद दीन अली अहमद सादिक अली फिर ख्वाजा कमाल दीन दीन रूम का नाम जलालुद्दीन दीन, दीन, दीन इब्न अरबी का नाम मुहीद शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम मुहीद हमारे हजरत मलंगी बाबा सरकार में इसमें गुलाम नहीं ख्वाजा मोहम्मद दीन इनके तो नामों से दीन जुदान ही दीन इनको जानता है ये दीन को जानते हैं इनके दम कदम से दीन फैला है यहाँ दीन जो है इन पर फखर करेगा क्या के लिए तो औलिया औलिया अल्लाह अल्लाहिया अल्ला रहमत फरमाते हैं ये इकबाल इकबाद मशनक हकीम ये मुफकर पाकिस्तान मुशवर पाकिस्तान जिन्होंने इस इस्लामी मुल्क का तस्वर दिया था फरमाते हैं कि मेरे पीर रूमी ने मुझे मट्टी से सोना बना दिया पीर रूमी खाकरा अक्सीर कर जगह जगह अकबालिया के अंदर लांग दरा वाल जबरील जद्द कलीम जवेद नामा प्याम मशरक अरमानसरारुदी रमूद बेहुदी जगह जगह अपने मुर्शद का जिक्र करते हैं सवाल ये पैदा होता है कि किमा इकबाल और मौलाना रूम के दरमियान 700 साल का फ़र्क है कितना गैप है आज अच्छा। सात सदियां है तो सात सदियां गुज़रने के बाद साबित हुआ रूहानियत के अंदर टाइम एंड स्पेस की नफ़ी है सुभान मकान की कैद से रूहानियत अलग है आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज भी उसी तरह फैज़ियाब हो सकते हैं जैसे पास बैठे हुए सहाबा کرام होते थे सुभान कहीं गए नहीं है हर एक ज़माना हुज़ूर आपका ज़माना है जहां तक खुदा की खुदाई है वहां तक मोहम्मद की बात चाहिए, चाहिए।, चाहिए। अल्लाह अल्ला के महबूब हैं तो महबूब जो होता है वो आशे के दिल में बसता है कायलाज में जहां जहां अल्लाह है वहां उसका महबूब भी तो मोहब्बत जो है ये काम आनी है तो दोनों जहानों में मोहब्बत क्या है ये दीन मोहम्मद है मोहब्बत क्या है दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर की जिंदगी सराबा मोहब्बत ही मोहब्बत अपने जान के दुश्मनों को माफ कर दिए गालियां दी गई शायर कहा गया मजनून कहा गया पागल कहा गया दीवाना कहा गया झूठा कहा गया धक्के देकर मक्के से निकाल दिया गया बमा सहाबा को पिटलियां न कर दी गई मगर सलाम उस पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी हम उस नबी की उम्मत हैं जो शराबा रहमत ही रहमत है तो हमें भी रहमत बनकर जिंदगी गुजारनी है घरों में भी बाहर भी बाजार में भी दुकान में भी और मस्जिद में भी हर जगह मुसलमान बनना है ये अंदर की हालत को बदलना ये है और कराम का महकमा और कराम का जो महकमा जिसे हम कहते हैं तश्फ ये क्या है ये इस्लाम का मगज है आप बाजार से ले बदाम बाजार से बादाम ले एक हजार रुपए के तो आप पांच सौ रुपए के जो उसके छिलके हैं उसको आप गली में फेंक देते हैं कूड़े में इसकी क्या वजह वो वा, तो के अंदर आए वो आपने उसकी पेमेंट की है खरीदा है उसको साथ ही आपने खरीदा और फिर पांच सौ रुपये आपने कूड़े में फेंक दिए इसकी रीजन क्या हुई वजह यह है कि आपका मतमा नजर है मगज हासिल करना क्या मगर मगर जो है दीन का वो क्या है वो तसव्वुफ है औलिया इकराम बुजुर्गान दीन सूफिया कराम ये अपने अपने जमाने के पी एच डी होते थे कुरान हदीस फिका असूल फिका सल्फ नाहब मंतक फलसफा हर चीज पर अबूर हासिल होता था पुराने मजीद के तीस सफारे इनके अंदर होते थे नबी पाक की हजारों ने बहास महफल आपसे बहस नहीं कर सकता था इतने बड़े आलम थे दुणार। दुणार। लेकिन जब आए अपने पीरशिद बाबा फ्री गंजे शकर पतन शरीफ तो सुमन बोकमन जुबान को ताला लगा लिया अदब से खड़े हैं और कांप रहे हैं बचा वजह उसकी ये है कि उनको पता था कि अदब के साथ ही खुदा मिलना अल्लाह और कोई तरीका है ही नहीं बेअदबा मकसूद ना आसल, ना दरगाह तो अदब दरगाहे पाना मंजल मकसद कोई तो अदब जो है ये जरूरी है अदब गाजक नफस गुम कर गुमक आए जुरा तो भाई दी जा ये अदब की वो बारगाहें हैं जहां पर जो है तो बाइन जैसे ऊंची सांस नहीं लेते हम आपके किस खेत की मुली तो अदब जो है यही है सारी तालीम तस्वुफ तो की दीन की दीन का अलिफ अदब से शुरू होता है खानकाहों में अदब सिखाया जाता है अलफ से अल्लाह नहीं पहले सिखाया जाता अलफ से पहले अदब सिखाया जाता है अदब होगा तो अल्लाह मिलेगा i

क्या थे बहुत बड़े आलिम दीन थे खतीब थे इमाम मस्जिद थे मस्जिदों से आगाज हुआ था घर का ही दीन था कुरान उनके घर में नाजल हुआ था तो क्या फरमाते हैं रब रब करते बुड्ढे हो गए मुल्ला पंडित सारे रब रबदा खोज खुराना लंबा सरदे कर कर हारे रह। तो रब तो तेरे अंदर वास्दा विच कुरान इशारे रबल्लेशाला बुन्ना नु मिलदा जड़ा यार तो तन मन वफी खुशे को मना तुम सिरू निशादी मैं तुम्हारे अंदर हूँ तुम मुझे देखते क्यों नहीं बनाब वाले वरी मैं तुम्हारी से इशारा मैं से ज्यादा करीब हूँ इशारा है हमारी अल्लाह फन मैं इससे भी ज्यादा करीब हूँ करीब भी नहीं बल्कि अक्रब हूँ गुरबत लेकिन हम उससे दोस्ती क्यों नहीं करते